Yes, good afternoon. So in last class, we were discussing about the timers and the T mode register. What is basically the T mode register and how that by using the different bits of T mode, we can select the timers. Either timer 0, timer 1 will be selected. So today we will discuss about the modes of operation of the timers. Modes of operation of timer. Modes of operation of timer. Like we had already started, we are having the two bits, that is M0 and M1 bit. For selecting the modes of the timer. Okay. Selecting the mode of timer. Like we are having two bits, that means four combinations will be possible over here. That is 00, 01, 10, and 11. So this will be the operating mode. अगर आपके पास जो वैल्यू है दैट इज 00, दैट इज 00, इट मीन्स द टाइमर विल ऑपरेट एज अ 13 बिट टाइमर मोड. इट विल एक्ट एज द 13 बिट टाइमर मोड. एंड इफ द वैल्यू इज 01, देन इट विल एक्ट एज द 16 बिट टाइमर मोड. अभी हम देखते हैं व्हाट इज बेसिकली द मीनिंग ऑफ दिस 13 बिट और 16 बिट. But still, before that, we should know what will happen if the value of M0 and M1 is like this. That is, M1 is 1 and M0 is 0. In this case, it will act as the 8-bit auto reload mode. 8-bit auto reload mode. And in case of the values are like this, 1-1, then it will act as the split timer mode. Will act as a split timer mode. So these M0 and M1 select the timer mode. Okay. We had studied कि आपके पास T mode में एक value रहती है that is C by T and depending upon the C by T it can be used as the timer or for the delay generation and for counting the operations. So there is one example like we are having this in the form of a question. We are having like move T mode comma hash 01H and the second is move T mode comma hash 20H. Comma hash 12H. So these are like different questions. By checking these instructions, like we are having this instruction move T mode comma hash 01H. You have to tell the mode and the timer that will be selected. The question is indicate which mode and which timer will be selected for these instructions. Like अगर टी मोड की वैल्यू आपके पास 01H जाती है तो आपके पास कौन सा मोड सिलेक्ट होगा और कौन सा टाइमर सिलेक्ट होगा. अगर 20H जाती है तब आपके पास कौन सा मोड सिलेक्ट होगा, कौन सा टाइमर सिलेक्ट होगा. सिमिलरली इफ द वैल्यू इज 12H देन विच मोड विल बी सिलेक्टेड एंड विच टाइमर विल बी selected. So these are the different questions. So first one is move T mode comma hash 01H. Very simple 01H. What you have to do is like T mode में आपके पास इसका 8 bit का value लिखेंगे आप 01. जीरो की 4 bits क्या बन जाएंगी 0000 और 1 की क्या बनेंगे 8421 लगाकर आपको लिखना है. That will be 0001.
तो टी मोड की वैल्यू हो गई आपके पास 0000001। ये वैल्यू आपके पास कहाँ जा रही है? टी मोड में जा रही है। यू हैव टू कंपेयर दिस वैल्यू, लाइक आपको ये वैल्यू अब टी मोड में डालनी है। तो टी मोड में आपके पास ये था, टी मोड में तो यहाँ पर वैल्यू क्या है, 0000 1 2 3 4। यहाँ पर आपके पास क्या है, 0001 1 2 3 4 4 0 0001। तो पहली 4 बिट तो 0 है, तो ऑब्वियस है टाइमर 1 सिलेक्ट नहीं होगा। आपके पास जो हायर बिट गई है वो यहाँ पर गई है M0 पे, तो मींस टाइमर 0 सिलेक्ट होगा, क्योंकि टाइमर 1 की सारी बिट्स आपके पास क्या है, 0 है। यहाँ पर आपके पास टाइमर 0 में एक बिट क्या आ रही है, हाई आ रही है, दैट इज दिस वन। सो टाइमर 0 विल बी सिलेक्टेड। टाइमर 0 में भी कौन सा मोड सिलेक्ट होगा, दैट विल बी लाइक, ये आपके पास कौन सी बिट है, दिस इज M0, दिस इज M1, दिस इज M0, दिस इज M1। सो दिस इज M0, दिस इज M1। तो जब आपके पास यहाँ पर वैल्यू M0 की वैल्यू 1 है और M1 की वैल्यू 0 है, तो मीन्स 0 1 है। 0 1 के केस में आपके पास कौन सा मोड से, तो आपके पास यहाँ पर M0 की वैल्यू है 1 एंड M1 की वैल्यू है आपके पास 0। तो आपके पास कौन सी वैल्यू सिलेक्ट हो गई, द वैल्यू सिलेक्टेड ओवर हियर इज 0 1। 0 1 के केस में आपके पास कौन सा मोड होता है, दिस इज मोड 0। तो अगर आपके पास वैल्यू 0 0 रहती है, मोड 0 सिलेक्ट होता है। अगर 0 1 रहते हैं, मोड 1 1 0 रहते हैं, मोड 2 1 1 रहते हैं, मोड 3। नाउ यू आर हैविंग वैल्यू 0 1। 0 1 मींस आपके पास कौन सा मोड सिलेक्ट हो जाएगा, मोड 1 विल बी सिलेक्टेड। तो एज पर दिस इंस्ट्रक्शन, मूव टी मोड कोमा हैश 0 1 H, व्हाट विल बी दी आंसर, दैट मोड 1 ऑफ टाइमर 0 विल बी सिलेक्टेड। यहाँ पे टाइमर 0 सिलेक्ट होगा, टाइमर 0 का भी मोड 1 सिलेक्ट होगा। सो दिस इज द टाइमर 0। टाइमर 0 का आपके पास कौन सा मोड सिलेक्ट हो जाएगा, मोड 1। सिमिलरली आप अगर आपके पास इंस्ट्रक्शन ये रहती कि आपके पास टी मोड की वैल्यू 20H है, तो आप उसको भी कैसे करेंगे, 20 को जब लिख लेंगे इसका कोड, 20 के लिए 8421 लगाएंगे, 0 के लिए भी 8421 लगाएंगे, 2, ये क्या बन जाएगी वैल्यू आपके पास, इट विल बी लाइक दिस। ये वैल्यू आप टी मोड के अंदर डालेंगे, टी मोड में आपके पास लाइक, ये तो वैल्यू सारी जीरोज हैं, तो टाइमर 0 तो सिलेक्ट हुआ नहीं। यहाँ पर आपके पास एक हायर बिट आई है, तो मींस इस केस में 20 के केस में आपके पास कौन सा टाइमर सिलेक्ट होगा, टाइमर 1 सिलेक्ट होगा। टाइमर 1 आपके पास सिलेक्ट होगा, और टाइमर 1 सिलेक्ट होने के साथ आपके पास मोड कौन सा सिलेक्ट होगा, वैल्यू आपके पास क्या है, 1 0। वैल्यू आपके पास है 1 0, दिस वन 1 0 मीन्स आपके पास कौन सा सिलेक्ट होगा, मोड 2। सो व्हाट विल बी द आंसर, टाइमर 1 का आपके पास मोड 2 सिलेक्ट होगा, अगर आप टी मोड के अंदर वैल्यू डालते हैं 20H। ओके, सिमिलरली यू कैन डू दिस एग्जाम्पल, टी मोड हैश 12H पर यू। तो नेक्स्ट पार्ट रहता है हमारे पास प्रोग्रामिंग का।
ओके, लाइक हमने देख लिया कि 8051 के आपके पास कितने टाइमर्स होते हैं, 2 टाइमर्स होते हैं, 16 बिट का रहता है, उसके 2 पार्ट्स रहते हैं, उसमें डेटा कैसे मूव करते हैं, वो 16 बिट में आपके पास कैसे 2 पार्ट्स में फर्दर डिवाइड रहता है, उसमें भी टी मोड रजिस्टर क्या होता है, टी मोड की वैल्यूज आपके पास फर्दर सिलेक्ट कैसे होती हैं, और बाकी आपके पास मोड ऑफ ऑपरेशन कैसा रहता है एंड हाउ डिफरेंट मोड्स कैन बी सिलेक्टेड। सो नेक्स्ट इज द प्रोग्रामिंग, लाइक अगर आपको प्रोग्रामिंग करनी है मोड 1 की, नेक्स्ट इज द मोड 1 प्रोग्रामिंग। मोड 1 प्रोग्रामिंग तो हमारे पास प्रोग्रामिंग के लिए क्या रहते हैं, कुछ स्टेप्स रहते हैं, सो वी विल कंसीडर दैट स्टेप्स हाउ टू, एंड डिपेंडिंग अपॉन दैट स्टेप्स यू कैन इजीली राइट द प्रोग्राम। ओके, लाइक व्हाट वी हैड सीन इज मोड 1 में आपके पास 16 बिट टाइमर रहता है, मोड 1 के केस में यू आर हैविंग दिस 16 बिट टाइमर। तो नाउ वी आर डिस्कसिंग अबाउट द मोड 1 प्रोग्रामिंग, इट मीन्स वी आर डीलिंग विद द 16 बिट टाइमर नाउ। इम्पोर्टेंट पॉइंट रहेगा कि यहाँ पर हम जो डील करेंगे 16 बिट टाइमर के साथ क्या करेंगे, डील करेंगे, वी विल डील विद द 16 बिट टाइमर। 16 बिट टाइमर मीन्स जो आपके पास यहाँ पर वैल्यूज अलाउड होंगी दैट will be of the range of 16 bit, like in case of mode 0 that is 13 bit timer, 13 bit timer में maximum range will be according to the 13 bit, but though we are start here we are starting about the mode 1, mode 1 means that will deal with the 16 bits. So you are having the mode 1 programming, that is it will deal with the 16 bits, and what will be the minimum value that can be assigned to the timer, that will be, and what will be the maximum value, 16 bit है तो आप you very well know 16 bit के लिए जो minimum value रहती है that is this one, like हमने सभी bits को क्या कर दिया, 0 assign कर दिया, that will give you the starting value or the minimum value that can that you can assign to the timer registers, that is the TL register and the TH register. Okay, similarly you can assign like the highest value that you can assign is 1111, 16 की 16 bits आपके पास 1111 जाएंगी, तो अब जब हम उसका हेक्साडेसिमल कोड लिखेंगे दैट विल बी एफ एफ एफ। So this is the important point regarding the mode 1 programming, that it allow the values 00002FFFF that can be loaded into the timer register, that is TL and the TH. So next point is first thing what we have to do is we have to सबसे पहले आपको क्या करनी है, TL रजिस्टर और TH रजिस्टर के अंदर क्या करनी है, वैल्यू लोड करनी है। इन टाइमर रजिस्टर्स में आप क्या करेंगे, वैल्यू लोड कर देंगे, दैट इज TL और TH के अंदर आपने वैल्यू लोड कर दी। सेकेंड स्टेप क्या रहेगा, लाइक आपने TL और TH के अंदर एक 16 बिट की इनिशियल वैल्यू लोड कर दी कि आपको टाइमर को यहां से स्टार्ट करना है, इट्स नॉट फिक्स कि आपको यहीं से ही स्टार्ट करना है, लाइक टाइमर को आपको 000 से ही स्टार्ट करना है, नो, यू कैन पिक एनी वैल्यू फ्रॉम दिस रेंज, इस रेंज के बीच में से आप कोई भी वैल्यू पिक कीजिए और TL और TH के अंदर आप डाल दीजिए और उसको इनिशियल वैल्यू आप बना सकते हैं। बट आई एम सेइंग इज इट्स नॉट फिक्स्ड, ये फिक्स नहीं है कि आपको हमेशा इनिशियल
इनिशियलाइजेशन इसी वैल्यू से करनी है, नो इट्स नॉट फिक्स्ड, यू कैन पिक एनी वैल्यू और यू एनी वैल्यू फ्रॉम दिस रेंज दैट इज फ्रॉम 0000 टू FFFFF. सो फर्स्ट स्टेप आप क्या करेंगे, TL और TH के अंदर एक इनिशियल वैल्यू स्टार्ट करेंगे जहां से आप टाइमर स्टार्ट करना चाहते हैं, लाइक ये वैल्यू है उसके बाद एक का इंक्रीमेंट हो गया, तो जब तक वैल्यू दोबारा से जीरो नहीं बन जाती आपको टाइमर को स्टॉप नहीं करना. लाइक अगर आप बोलते हैं कि आपको 10 सेकेंड्स का टाइमर लगाना है, लाइक आपने जीरो से स्टार्ट किया, जीरो से 1 2 3 4 5 10 तक आया, 10 के बाद आप चाहते हैं कि दोबारा टाइमर स्टार्ट हो जाए, तो जीरो पर आ गए, 1 2 3 4 5 6 7 अप टू 10 गया, देन जीरो, तो इस तरीके से आपको वही कुछ टाइमर लगाना है. तो उसके लिए आपने यहाँ पर क्या किया, जीरो से इनिशियलाइजेशन की है तो आप यहाँ पर किसी भी वैल्यू से इनिशियलाइज कर सकते. टीएल और टीएच की वैल्यू, इनिशियल वैल्यू डालने के बाद आपको क्या करना है, टाइमर को स्टार्ट करना है. वैल्यू तो आपने डाल दी, फर्स्ट स्टेप में आपने वैल्यू डाली, सेकंड स्टेप में आपको क्या करना है, टाइमर को स्टार्ट करना है. और टाइमर को स्टार्ट करने के लिए आपके पास जो इंस्ट्रक्शन होती है दैट इज सेट बिट TR0 फॉर टाइमर 0, और अगर आप टाइमर 1 पर वर्क कर रहे हैं तब आपको लिखना है सेट बिट TR1 फॉर टाइमर 1. ओके, दिस विल बी दी सेकेंड स्टेप. फर्स्ट स्टेप इनिशियलाइज द वैल्यू, वैल्यू को डालिए, फिर टाइमर स्टार्ट कीजिए. टाइमर जैसे ही टाइमर स्टार्ट हुआ इट स्टार्ट्स टू काउंट, काउंटिंग स्टार्ट होगी आपकी, और काउंटिंग कहाँ तक जाएगी, ओके दैट विल अप टू द लिमिट ऑफ द FFFF, मैक्सिमम वैल्यू तक वो जाएगा, काउंटिंग करेगा मैक्सिमम वैल्यू तक जाएगा, और जैसे ही मैक्सिमम वैल्यू रीच हुई लाइक FFFFH तो वो दोबारा से रोल ओवर कर जाएगा टू दी 0000. जैसे ही उसकी वैल्यू आपके पास 0000 हुई तब उस टाइम पर आपके पास एक और रजिस्टर यू कैन से और या फिर एक फ्लैग रहता है दैट इज द TF फ्लैग, वो फ्लैग आपके पास क्या हो जाएगा उस टाइम पर सेट हो जाएगा जब आपके पास वैल्यू क्या करेगी, रोल ओवर करेगी फ्रॉम FFFFH टू 0000H. लाइक आपने वैल्यू स्टार्ट की 2 3 4 5, फिर इंक्रीमेंट हुआ 2 2 3 4 6, फिर इंक्रीमेंट हुआ 2 3 4 7, 2 3 4 8, ऐसी काउंटिंग चल रही है आपके पास 2 3 5 9, 2 3 5 0. एक वैल्यू आएगी जिस जब आपके पास 2400 हो जाएगा, एक टाइम पर 2500 हो जाएगा, एक टाइम पे ऐसा होगा 3000 वैल्यू जाएगी, 4000 जाएगी, एंड सो ऑन. ये वैल्यू कब तक आपके पास इंक्रीमेंट होती जाएगी, जब तक आपके पास कौन सी वैल्यू नहीं आ जाती, FFFF. जब तक आपके पास ये सारी वैल्यूज चल रही थी उस टाइम पे टाइमर फ्लैग की वैल्यू आपके पास जीरो रहती है, टाइमर फ्लैग की वैल्यू जीरो, टाइमर फ्लैग वैल्यू जीरो, जब तक ये सब वैल्यूज हैं. जैसे ही वैल्यू आपके पास इस वैल्यू पर पहुंची FFFH, उसके बाद जब इंक्रीमेंट हुआ दैट विल बी 0000, और इस टाइम पे टाइमर फ्लैग की वैल्यू आपके पास क्या हो जाएगी, 1 हो जाएगी. और इस टाइम पे जब आपके पास टाइमर फ्लैग क्या हो गया, रेज हो गया, ओके देन दिस टाइमर विल बी क्लियर दैट इज टू स्टॉप द टाइमर, स्टॉप द टाइमर. उसके बाद आप जैसे ही वैल्यू ये रोल ओवर हुई फ्रॉम दिस वैल्यू टू दिस वैल्यू इट विल स्टॉप द टाइमर, द टाइमर फ्लैग TF फ्लैग जिसकी वैल्यू रेज हुई थी, बन हुई थी, उसको भी दोबारा से क्या कर दिया जाता है, क्लियर कर दिया जाता है, और दोबारा से इस प्रोग्राम स्टार्ट कर दिया जाता है फ्रॉम द स्टार्टिंग वैल्यू दैट इज लो रीलोड द वैल्यू ऑफ TL TH. TH और TL की वैल्यू डालिए, TH और TL की वैल्यू डालने के बाद इंक्रीमेंट कीजिए, टाइमर को स्टार्ट कीजिए, टाइमर स्टार्ट होगा तो वो इंक्रीमेंट करता जाएगा, उस टाइम पे TF फ्लैग की वैल्यू आपके पास जीरो रहेगी, टाइमर फ्लैग की वैल्यू जीरो है, इंक्रीमेंट हो रहा है टाइमर फ्लैग जीरो, इंक्रीमेंट हो रहा है टाइमर फ्लैग जीरो, जैसे जैसे इंक्रीमेंट होता जाएगा टाइमर फ्लैग की वैल्यू जीरो ही रहेगी. टाइमर फ्लैग की वैल्यू 1 कब होगी, जब वो रोल ओवर करेगा फ्रॉम FFF टू 0000.
जहां जैसे उसने रोल ओवर किया, द टाइमर फ्लैग वैल्यू विल बी 1, और उस टाइम पे आपके पास टाइमर को क्या कर दिया जाता है, स्टॉप कर दिया जाता है, फिर टाइमर फ्लैग को 0 कर दिया जाता है और दोबारा से रिपीट किया जाता है नेक्स्ट वही सेम स्टेप। दीज आर द डिफरेंट स्टेप्स फॉर द टाइमर ऑपरेशन। ओके, लाइक हाउ टू डू द मोड वन प्रोग्रामिंग। इट्स नॉट लाइक कि आपके पास डिफरेंट मोड्स में अब आपको डिफरेंट स्टेप्स जो है आपको फॉलो, नो। लाइक हम यहाँ पर बोल रहे हैं 13 मोड 0 इज ओवर, 13 बिट टाइमर मोड। द कंसेप्ट विल रिमेन सेम, प्रोग्रामिंग विल रिमेन सेम, बट द थिंग इज द रेंज विल वेरी। लाइक हियर यू आर हैविंग द 13 बिट टाइमर, तो 13 बिट टाइमर के केस में आपके पास दिस रेंज विल चेंज। लाइक 16 बिट टाइमर के केस में आपके पास जो जो रेंज रहती है, टाइमर वैल्यू कैन बी सेट फ्रॉम दिस टू दिस, लाइक द डिले कैन बी प्रोड्यूस फ्रॉम दिस रेंज टू दिस रेंज। 13 बिट के केस में आपके पास द वैल्यू ऑफ द डिले दैट विल बी डिफरेंट। सो दिस इज हाउ लाइक द स्टेप्स टू प्रोग्राम इन मोड वन। राइट डाउन वन स्टेप्स टू प्रोग्राम इन मोड वन। स्टेप्स टू प्रोग्राम इन मोड वन, फर्स्ट पॉइंट, लोड द टी मोड वैल्यू रजिस्टर। लोड द टी मोड वैल्यू रजिस्टर, लोड द टी मोड वैल्यू। सेकेंड पॉइंट, लोड रजिस्टर टी एल एंड टी एच। लोड रजिस्टर टी एल एंड टी एच विद द इनिशियल काउंट वैल्यूज। लोड रजिस्टर्स टी एल एंड टी एच विद इनिशियल काउंट वैल्यूज। थर्ड स्टेप, स्टार्ट द काउंटर। थर्ड स्टेप, स्टार्ट द काउंटर। फोर्थ पॉइंट, कीप मॉनिटरिंग द टी एफ फ्लैग। कीप मॉनिटरिंग द टी एफ फ्लैग। मॉनिटरिंग द टी एफ फ्लैग, टाइमर फ्लैग। नेक्स्ट स्टेप, स्टॉप द टाइमर। नेक्स्ट स्टेप, स्टॉप द टाइमर। नेक्स्ट स्टेप, क्लियर द टी एफ फ्लैग फॉर द नेक्स्ट राउंड। क्लियर द टी एफ फ्लैग फॉर द नेक्स्ट राउंड। नेक्स्ट पॉइंट, गो बैक टू स्टेप टू टू लोड टी एच एंड टी एल अगेन। गो बैक टू स्टेप टू। गो बैक टू स्टेप टू टू लोड टी एच एंड टी एल अगेन। गो बैक टू स्टेप टू टू लोड टी एच एंड टी एल अगेन। सो दिस इज अबाउट द मोड वन प्रोग्रामिंग।